हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब मज़े में होंगे। तो आप देख सकते हो ये जो मेरे परिंदे हैं ना, ये कितने एक्टिव किस वजह से हैं। तो आज मैं अपना जो सोर्स फूड में डालता हूँ ना, वो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। ये है, तो ये अमरूद के बाद फ्री फीड एक्सचेंज करेंगे। कभी भी आप ये नहीं सोचना कि हम लोग दाना देंगे, दाने में ये फीड एक्सचेंज करेंगे। फीड एक्सचेंज उस सूरत में करेंगे जिस सूरत में आप इसको सोर्स फूड डालोगे। तो प्रैक्टिकल में आप ये सोर्स फूड देते ही तो ये नर मादा को फीड कर रहेगा, आप देख सकते हो। जल्द से जल्द मैं इनका दाना कर लेता हूँ चेंज, इसके बर्तन में डाल देता हूँ सोर्स फूड। सबसे पहले इसको दे देते हैं, उसको दे के क्लियर कर लें। ये तरसा हुआ हवा में ये आती है ना, सबसे पहले खाना स्टार्ट करेगा, ठीक है। ये ना बड़ी शौक़ से खाते, बड़े शौक़ से। उसके बाद ये ऊपर वाले को भी दे देते हैं, क्योंकि एक अकेला हूँ, वीडियो बनाना तो तंगी सी महसूस हो रही है। अभी मैं आपको ना चंद मिनट के बाद दिखाऊंगा ना, ये मादा आएगा। फाइनली मादी आ गया बाहर, आप देख सकते हो। अभी इसको खुद फीड करवा रहा है। मेरे कहने का मकसद ही यही है कि आप ना सॉस फूड पे ज़्यादा फोकस करें, ना कि बाजरा पे। देख सकते हो इस टाइम पे ना फीड करवा रही है इसको। उम्मीद करते हैं इसके भी ना करीब अंडे आने वाले हैं। तो सबसे पहले मेरा जो तजर्बा बोलता है ना, इसको आप अमरूद सबसे ज़्यादा दे दें। देखो कैसे मादा इसको भर रहा है, होना भी ऐसी चाहिए। पेड़ की क्वालिटी आपको खुद ही नज़र आ रहा होगा। हो सके तो इधर क्रॉस भी कर दे इसको।